तो फ्रेंड्स, स्वागत है फिर से एक नया इंटरेस्टिंग एक वीडियो के साथ। मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट रोनी। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे जो है आप एक 3D क्वालिटी का ऑडियो बना सकते हैं, अपने वीडियोस में जो इको इफेक्ट दे सकते हैं एक मोबाइल फ़ोन। क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो मतलब नाटक के जो वीडियोस होते हैं पुराने दिन का, वो वीडियोस बनाना पसंद करते हैं, यूट्यूब में वो बनाता है। और मेरे 4 सब्सक्राइबर्स है बस। तो उन लोगों का कहना है कि हम जब बनाने जाते हैं तो हमें स्टूडियो में बोला जाता है कि इसके लिए अलग से वीएफएक्स साउंड इफेक्ट ज़रूरत पड़ता है, अलग से मशीन लगता है इको इफेक्ट देने के लिए। लेकिन आज मैं सभी के लिए लेके आ गया कि यहाँ पे फ़ोन से जो कैसे इको इफेक्ट वाला जो इफेक्ट है वो दे सकते हैं बिल्कुल फ्री में। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आपको इसके लिए एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा जिसका नाम है काइनमास्टर। तो काइनमास्टर आपको प्ले स्टोर में इजीली मिल जाएगा। काइनमास्टर डाउनलोड कर लेने उसके बाद यहाँ पे आपको एक प्लस वाला यहाँ पे बड़ा आइकॉन दिखेगा, इसमें क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपका वीडियो जो फाइल है जिसको आप एको करना चाहते हैं उसका रेशियो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पे मैंने 16:9 सिलेक्ट कर लिया। इसके बाद मीडिया में चल जाना। मीडिया में जाने के बाद जिस फोल्डर में आपका वीडियो फाइल है वो फोल्डर सिलेक्ट कर लेना। तो मैंने यहाँ पे फोल्डर से वीडियो को सिलेक्ट कर लिया। ये मेरा ही वीडियो है। तो वीडियो को एक बार प्ले करता हूँ, आप सब सुनना। तो भैया अगर यहाँ पे आ जाते फेमस होने के बाद, तो फेमस कौन नहीं हो अच्छा। तो आप लोगों ने देख ही लिया कि ये वीडियो नॉर्मल है। अगर मैं इसे इको करना चाहता हूँ तो क्या करना पड़ेगा, इसके बाद से स्टेप जो है ध्यान से देखना। वीडियो पसंद आ रहा है तो एक लाइक कर देना। तो वीडियो का यहाँ पे जो रील है, इस रील को यहाँ पे एक बार क्लिक करना। रील इन द सेंस बोल रहा हूँ मैं, यहाँ पे जो ये चल रहा है इसको रील बोलते हैं। तो इसे एक बार क्लिक करना। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक कार्ट का ऑप्शन दिखेगा। कार्ट में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो। एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे आप क्लिक कर देना। उसके बाद नीचे जो यहाँ पे ऑडियो है, ऑडियो को यहाँ पे क्लिक कर देना। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको साइड में एक 3 डॉट दिखेगा। 3 डॉट में क्लिक करने के बाद इसे डुप्लीकेट फाइल नीचे लेना। उसके बाद जो इसे खींच के बड़ा कर देना है, इस रील को और ऑडियो फाइल्स एक साथ। तो खींच के बड़ा करने का मतलब एक ही है कि यहाँ पे ऑडियो का मास्टर मतलब ऑडियो मिक्सिंग होने वाला है, तो ग्राफ सही से दिखे इसके लिए। तो मैंने पूरा खींच दिया। इसके बाद यहाँ पे ग्राफ्स जो है वो क्लियरली यहाँ पे दिख रहे हैं। तो क्या करना, ऊपर वाला एक ऑडियो है, नीचे एक ऑडियो है। तो नीचे यहाँ पे जो ऑडियो है, इस ऑडियो को यहाँ पे खींच के जितना आपका एको आप चाहते हैं अपने वीडियोस में उतना यहाँ पे आप खींच दीजिए। ध्यान रहे ये जो यहाँ पे लाइन है जिससे बाहर नहीं होना चाहिए, नहीं तो मतलब ज़्यादा मतलब एक्सपोज हो जाएगा आपका एको। अगर आप एक्सपोज एको चाहते हो तो ठीक है, नहीं तो मेरा सजेशन मानो ज़्यादा नहीं खींचो, बड़ा पूरा खींच के के बाद ये यहाँ पर थोड़ा सा छोड़ दो इसके पहले। तो मैं ऑडियो मिक्सिंग नहीं जानता, फिर भी आप लोगों को सिखा रहा हूँ। तो अब मैं प्ले करता हूँ, आप लोग यहाँ पे ध्यान से सुनना। तो भैया अगर यहाँ पे आ जाता है फेमस होने के बाद, तो फेमस कौन नहीं होता, सब कोई फेमस होना चाहते हैं, अच्छा खासा नाम बन जाना चाहते हैं, सबको एक अच्छा खासा नाम। तो आप लोगों ने सुन लिया। तो ऐसे ही बहुत ही आसानी से किसी भी वीडियो फाइल को आप एको में कन्वर्ट कर सकते हैं। किसी भी मशीन या फिर किसी भी वीएफएक्स साउंड सिस्टम कुछ ही का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। और अगर आप ऐसे काइनमास्टर्स के और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताना। तो वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, सबके साथ शेयर करना, दोस्त रिलेटिव सबके साथ शेयर कर देना। चैनल बना तो सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन करके जाना। इंस्टाग्राम आईडी रोनीमांडल को जाकर फॉलो कर लेना एंड कमेंट में लिखना कि नेक्स्ट किस चीज़ के ऊपर आप लोगों को वीडियो चाहिए। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।